गेम में साउंड क्लियर नहीं आ रहा और आप सोचते हो हेडफोन्स खराब हैं, लेकिन असली प्रॉब्लम कुछ और ही है। आपने कभी सेटिंग्स चेक ही नहीं की। ज़्यादातर गेम्स में डिफ़ॉल्ट ऑडियो बैलेंस्ड ही नहीं होता। फुट स्टेप्स लो, गन शॉट्स लाउड और इंपॉर्टेंट साउंड्स दब जाते हैं। प्रो प्लेयर्स सबसे पहले ऑडियो सेटिंग्स ट्विक करते हैं, म्यूज़िक कम, इफेक्ट्स हाई, ताकि हर छोटी-छोटी साउंड क्लियर आए। मतलब गेमिंग में एडवांटेज सिर्फ स्क्रीन से नहीं, साउंड क्लैरिटी से भी मिलता है। तो इसीलिए अगली बार गेम स्टार्ट करो तो वॉल्यूम नहीं, सेटिंग एडजस्ट कर लेना।